Good morning, everyone, respected seniors, colleagues, and dear friends. On behalf of FOCSI Adolescent Committee, in association with the Nagpur Obstetrics and Gynecological Society, Adolescent Health Academy Nagpur, and Academy of Pediatrics Nagpur, I, Dr. Alia Amreen, along with my dear colleague and friend, Dr. Amira Hatikar, takes immense pleasure to welcome you all for today's pre-conference workshop on adolescence, Gen NextCon 2021. Adolescent health, physical as well as mental, is pivotal in developing their future being. Nowadays, adolescent health issues are increasing at a tremendous rate, and we as a clinician play an important role in providing assistance, guidance, and treatment to these growing children who are our future citizens. Isn't it, Ami? Yes, bilkul. It's a period of confusion and curiosities. It's a process where a young person is in a process of developing from a child into an adult. And that's the time when they need the right guidance and the right advice from their seniors. And therefore, let's begin the pre-conference workshop with the first lecture on adolescent physiology, for which I'd like to invite Dr. Swati Vaghmare, ma'am. She's a pediatrician and adolescent counselor, and she has been the past president of Adolescent Health Academy Nagpur, and her areas of interest have been vaccination, nutrition, and parenting. I welcome you, ma'am. Thank you for those nice words of introduction. Good morning, everybody. Good morning. I would like to share my screen. Yes, ma'am. Emmy, you have to stop your screen. Yeah. So, am I audible as well as my slides are visible? Yes, yes. Yes, ma'am. So, it was introduced that adolescent is a very vibrant stage of life. It includes 10 to 19 years old children, and it is a transition period from childhood to adulthood. This is a period of rapid growth. There is physical changes, many psychological changes are going on, emotional turmoil, emotions are running high. There are different social changes and as well as intellectual changes are going on, and all these at a very fast rate. So the adolescent, they feel very much confused. They feel awkward because their bodies are growing, means their extremities are growing. Height is increasing, but not their build initially. So they feel very awkward. They feel confused, anxious, and irritable because emotions are changing very rapidly. They are in search of their identity. मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मेरा मैं कैसा रहूँगा, मेरा क्या होगा, and they seek for independence also, because जैसे वो बढ़ते हैं, उनको लगता है अभी मैं बड़ा हो रहा हूँ, मैं बड़ी हो रही हूँ, अभी मैं खुद का सोच सकती हूँ, खुद की decisions ले सकती हूँ, so they try to seek independence. So what are the different changes they experience in their body? For boys, there is increase in height, their shoulders widen, there is growth of testicles and penis, growth of facial hair, pubic hair, and axillary hair, their voice changes, there are night emissions, we were going to talk about it, they develop acne in this period, the period in which they are most conscious about their looks. उनका चेहरा कैसे दिख रहा है, और उसी पीरियड में एकदम ढेर सारे एक्ने आ जाते हैं, एंड दे डेवलप अ टिपिकल बॉडी ऑडर, देयर इज प्लेंटी ऑफ पर्सपिरेशन, उसके वजह से भी उनको दे बिकम स्मेली. इन गर्ल्स देयर इज ब्रेस्ट डेवलपमेंट, ग्रोथ ऑफ प्यूबिक एंड एक्सिलरी हेयर, द मोस्ट इंपॉर्टेंट मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट्स, एंड फॉर गर्ल्स ऑल्सो एक्ने विच इज अ नाइटमेयर फॉर देम. So, in males, the
prepubescent size of testicles and penis starts increasing, and over a period of 7 to 8 years, they become adult size. The main organs of sexual organs for males are penis and testes, scrotum, which contains testes, where the male hormones are produced, and these are visible externally. So, what are the different problems faced by the boys? Swati madam, please. Marathi and Hindi. Madam, थोड़ा मराठी हिंदी पण बोला. बरोबर. NMC school से. बहुत सारे. तर चेहरे पे बहुत सारे चेहरे पे बाल आते हैं. लड़के सोचते हैं कि मुझे मूंछी नहीं आ रही है या दाढ़ी नहीं आ रही है. किसी को बहुत ज्यादा बाल होते हैं तो उनको लगता है मुझे इतना क्यों आ रहा है, तो वो प्रॉब्लम लगता है. बट दैट इज नॉट इन योर हैंड्स, वो अपने हाथ में नहीं होता. व्हाट एवर इज देयर यू हैव टू एक्सेप्ट दैट. एक्ने, एक्ने यानी जो मुहासे आते हैं, वो भी जो अपने बच्चों के शरीर में हार्मोनल चेंजेस होते हैं, टेस्टोस्टेरोन करके जो मेल हार्मोन होता है उसके वजह से, उसकी सिक्रीशन के वजह से वहां से आते हैं. अगर वो बहुत ज्यादा रहे तो उसके लिए ट्रीटमेंट लेना चाहिए. वॉइस बदलता है बच्चों का, लड़कों का वॉइस, किसी का बहुत ज्यादा फट जाता है, किसी का कम फटता है, वो भी चीज अपने हाथ में नहीं रहती है. साइज ऑफ पेनिस, ये भी बच्चे एक दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं, तेरा छोटा है मेरा बड़ा है, पर साइज डज नॉट मैटर मच. द प्रॉब्लम, द इम्पॉर्टेंट इज दैट इट शुड सेटिस्फाई योर सेक्सुअल डिजायर्स. नाइट एमिशंस एंड मैटरबेशंस वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट. सो व्हाट आर नाइट एमिशंस, यानी देर इज अ डिस्चार्ज ऑफ सीमेन, अ फ्लूइड फ्रॉम मेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक ड्यूरिंग स्लीप. This is known as wet dream or nightfall. तो ये सभी बच्चों में जैसे वो उम्र में आते हैं ये बच्चों में commonly दिखता है. ये अपने आप हो जाता है एक बार उम्र में आने के बाद. ये कभी भी हो सकता है, किसी को daily होता, किसी को हफ्ते में एक बार होता है. इसमें बच्चे की नींद भी खुल सकती है या उनको कुछ फर्क भी नहीं पड़ता, वो वैसे ही सोए रह सकते हैं. दीज नाइट एमिशंस आर परफेक्टली नॉर्मल, उसमें डरने की कोई बात नहीं. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मैस्टरबेशन. मैस्टरबेशन इज सेल्फ स्टिमुलेशन ऑफ जेनिटल्स टू अचीव सेक्सुअल अराउजल और प्लेजर. सो ये एक सेफ फॉर्म ऑफ सेक्स है, किसी दूसरे के साथ करने के बजाय खुद की बॉडी एक्सप्लोर करना इज ऑलवेज नॉर्मल. इट इज नॉर्मल इन बोथ द जेंडर्स एंड एट वॉट एवर एज, मीन्स फ्रॉम चाइल्डहुड टू अडल्टहुड. कभी भी ये मैस्टरबेशन इज नॉर्मल, इट इज टाइप ऑफ एक्सप्लोरिंग अवर बॉडी, अपन बॉडी को एक्सप्लोर कर सकते. बट इट इज अ प्राइवेट अफेयर, तुम ऐसे पब्लिकली नहीं कर सकती ये चीज. And it should not interfere with your daily activity. तुम्हारा पढ़ाई में ध्यान नहीं है, तुम्हारा स्कूल में ध्यान नहीं है, तुम्हारा अपने पेरेंट्स के साथ टाइम नहीं स्पेंड कर रहे हो और ये कर रहे हो, तो दैट इज नॉट हेल्दी. ठीक है. फॉर फीमेल्स, फीमेल्स में क्या चेंजेस आते हैं जब वो उम्र में आती है, उसकी भी हाइट बढ़ती है, हिप्स ब्रॉड होते हैं, लड़कों में चेस्ट ब्रॉड होती है, लड़कियों में हिप्स ब्रॉड होते हैं, ब्रेस्ट डेवलपमेंट अकर्स, अपीयरेंस ऑफ प्यूबिक हेयर, एक्सिलरी हेयर इट बिकम्स, देन एक्सटर्नल जेनिटालिया दे इंक्रीज इन साइज, एंड इन दिस सेकंड द इंटरनल ऑर्गन्स आर यूट्रस, फैलोपियन ट्यूब्स, ओवरी, सर्विक्स एंड वजाइना. एक्सटर्नल पार्ट इज नोन एज वल्वा. तो प्रॉब्लम्स क्या आते हैं लड़कियों में, तो लड़कियों में भी कॉम्प्लेक्शन, खुद के कॉम्प्लेक्शन के बारे में बहुत हमारा को, हर एक लड़की को लगता है कि मैंने गोरी होनी चाहिए. गोरी या सावली दैट डजंट मैटर, योर स्किन शुड बी हेल्दी, इट शुड लुक ग्लोइंग एंड क्लीन. उसके लिए अच्छा न्यूट्रिशन,
लेना बहुत जरूरी है, हम जो हम नेक्स्ट लेक्चर में सुनेंगे ही कि कैसा न्यूट्रिशन लेना चाहिए। एक्ने अगेन बिकॉज ऑफ द हॉर्मोन्स, ईस्ट्रोजन इज द हॉर्मोन जो लड़कियों में सिक्रेट होता है, उसके वजह से लड़कियों में भी एक्ने दिखता है। ब्रेस्ट साइज इट ऑल्सो इज वेरिएबल, हर एक लड़की में अलग साइज के ब्रेस्ट होते हैं, मतलब और किसी में एक ब्रेस्ट छोटा एक ब्रेस्ट बड़ा भी हो सकता है, बट दीज आर ऑल नॉर्मल वेरिएशन। साइज ऑल्सो, इसका भी साइज डजंट मैटर। मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट होता है, मेंस्ट्रुअल हाइजीन इज वेरी इंपॉर्टेंट, वी विल टॉक अबाउट इट। मैस्टरबेशन वी ऑलरेडी टॉक, एंड टीनेज प्रेगनेंसी इज कॉमन इन दिस एज ग्रुप। सो वॉट अबाउट मेंस्ट्रुएशन? मेंस्ट्रुएशन यूजुअली यानी महावारी या पीरियड्स, वो 8 साल से 15 साल के बच्चों में, कभी भी लड़कियों में चालू होते हैं। यूजुअली 3 से 7 दिन रहते हैं, दे 21 से 45 दिन में आते हैं। यूजुअली दे आर रेगुलर, बट इनिशियल 2 इयर्स दे मे बी इरेगुलर। यूजुअली 2 से 4 पैड्स एक दिन में लगते हैं। अगर क्लॉट्स है that indicates there is excessive flow, ज्यादा ब्लड सा हो रहा है। अगर ये menstruation के वक्त mood swings हो सकते हैं, pain in abdomen, पेट में दर्द हो सकता है, breast tender हो सकते हैं यानी थोड़ा दर्द हो सकता है breast में, और मुहासे भी बढ़ जाते हैं। अगर बहुत ज्यादा flow है, बहुत ज्यादा पेट में दर्द है, तो या बहुत ज्यादा इरेगुलर है, इनिशियल 2 इयर्स के बाद भी बहुत इरेगुलर मेंसेस रहते हैं, तो कंसल्ट योर डॉक्टर। मेंस्ट्रुअल हाइजीन इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू कैन यूज आइदर क्लॉथ, पैड्स, टैम्पन्स और मेंस्ट्रुअल कप। क्लॉथ अगर आप यूज करते हो तो वो सोप से अच्छे से धो के धूप में सुखानी चाहिए। पैड्स अगर यूज करते हो तो एटलीस्ट चेंज एटलीस्ट ट्वाइस अ डे, एक दिन में 2 बार तो भी कम से कम बदलिए, और उसको अच्छे से पेपर में रैप करके डस्टबिन में फेंकिए, डोंट फ्लश इट इन द टॉयलेट्स। आजकल मेंस्ट्रुअल कप निकला है जो कॉस्टली तो है, बट एक बार अगर आप उसमें इन्वेस्ट करते हो तो 8-10 साल के लिए भी चलता है। बहुत कम उससे पैड्स का जो इतना ट्रैश निकलता है वो भी कम होता है। You can trim your pubic hair and always keep your vulva clean. नहाते वक्त जैसे अपन पूरा बदन धोते हैं वैसे अपना वल्वा भी अच्छे से साफ करना चाहिए, और लड़कों ने पेनिस भी अच्छे से साफ करना चाहिए। White discharge, अगर small amount of white discharge is there before periods or just after periods, so that is normal, उसको बदबू नहीं होनी चाहिए। पर अगर वो एकदम दही समान आता है, उसमें गंदा बदबू है, वल्वा में बहुत इचिंग हो रहा है, बहुत ज्यादा पेट में दर्द है, तो डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। अट्रैक्शंस अबाउट अपोजिट सेक्स, that is part and parcel of life, that is very common and it should be normally there. If it is not there, then that is definitely a problem. Boys and girls can be good friends, but they should be in groups, not ek ladka ek ladki reh rahe aisa nahi, they should remain in groups. Always maintain a safe distance, avoid physical intimacy, because there is a risk of pregnancy and sexually transmitted infections. So you should be aware of contraceptions. If you are not aware of these things, consult a doctor, take information about it. So few take home messages: for boys, night emissions are normal, nothing to worry about it. For girls, menstrual hygiene is of utmost importance. Masturbation is safe and healthy way of exploring your body, but it needs to be done privately. Opposite sex attractions are normal at this age, but maintain self distance. Be knowledgeable about contraceptives,
they will protect you against teenage pregnancy and STI, that is sexually transmitted infections. Thank you. Thank you, NOGS, for giving me this opportunity. Thank you very much. Alia? Alia, are you there? Ami? Unmute yourself, Alia ji. Thank you so much, ma'am. I'd like to invite our next speaker now. She will be speaking on adolescent exercise. Dr. Supriya Arvari, ma'am. She's a consultant obstetrician and gynecologist as well as an infertility specialist. She's been trained for MD gynec at KEM Hospital and Wadia Maternity Hospital, SAGS Medical College, Mumbai, and presently practicing at Supreme Hospital, Bhiwandi. She is the West Zone Coordinator for FOXI Adolescent Health Committee and Chairperson of Adolescent Health Committee of AMOGS and Treasurer of Thane Obstetrics and Gynecological Society. I welcome you, ma'am, for your talk. Hi. Yeah. Visible and audible? Yes, ma'am. Pretty much. Thank you so much. And at the outset, I would like to thank President of FOXI, Dr. Shanta Kumari, Vice President, Dr. Fessy Lewis, the FOXI Committee Chair for Adolescents, Dr. Girish Mane, and last but not the least, the President of NOGS, Dr. Alka Mukherjee, very active, very dynamic, and her extremely active team. Thank you for having me here, and I have been given a very interesting topic. सारे बच्चों के लिए कुछ इंटरेस्टिंग बातें मैं बताने वाली हूँ एक्सरसाइज के बारे में. लेकिन शुरुआत हम इस प्यारी सी कविता से करते हैं कि आई हैड अ कैट नेम्ड मोती. आई हैड अ कैट नेम्ड मोती एंड ही ईट्स ऑल डे. नॉट ऑडिबल सुप्रिया. सुप्रिया नॉट ऑडिबल. प्लीज अनम्यूट. प्लीज अनम्यूट. स्टार्ट फ्रॉम बिगिनिंग. ओह सॉरी. Okay, so I'll begin again. I have a cat named Moti and he eats all day. Billiyan wahi kaam karti, right? He always lies around and never wants to play. Not even with a squeaky toy, nor anything that moves. When I want to give him exercise, he always disapproves. So I put him on a diet. Now he yells all day. And even though he's thinner, he still doesn't want to play. अब आपको अगर इस मोती नाम की बिल्ली के जैसी अपनी हालत नहीं करके लेनी है तो मैं आपको कुछ टिप्स देने वाली हूँ सारे बच्चों को कि एक्सरसाइज किस लिए करना चाहिए, उसका इम्पोर्टेंस क्या है आपकी उम्र में. तो कैन आई बिगिन माय स्लाइड शेयर? यस मैम प्लीज. हैव यू मेड मी योर होस्ट? यस मैम. यस मैम. Okay, so I'm hoping the slides are visible. Yes, ma'am. Make it slide share. Yes. Yes, properly seen? Yes, yes. Properly. Okay. So now what is exercise? Exercise is any bodily activity which enhances or maintains physical fitness and overall health. Matlab, जो कोई भी व्यायाम आपके शरीर को होता है, जो आपके शरीर के स्वास्थ्य के लिए जरूरी है या आपके स्वास्थ्य को बनाए रखता है, उसे हम एक्सरसाइज करते हैं. एक्सरसाइज के बहुत सारे फायदे हैं, फिजिकल एज वेल एज साइकोलॉजिकल. नाउ व्हाट आर द फिजिकल बेनिफिट? शारीरिक जो व्यायाम है उसके शारीरिक बेनिफिट्स क्या है ये हम देखेंगे. मोटापा कम करना, यू नो डिक्रीज ओबेसिटी, इंक्रीज इन एचडीएल कोलेस्ट्रॉल, मतलब जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है बॉडी में वो बढ़ाता है. आपको हार्ट डिसीज, डायबिटीज, इस तरह के बीमारियों से वो दूर रखता है. आपको कैंसर, इनफैक्ट ब्रेस्ट कैंसर या गैस्ट्रोइंटेस्टिनल कैंसर जैसे बीमारियों से आपको वो दूर रखता है. आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है. आजकल कोविड के रहते इम्यूनिटी के बारे में बहुत ज्यादा चर्चे हो रहे हैं कि हमें आपकी इम्यूनिटी अच्छी रखनी चाहिए ताकि हम किसी भी बीमारी से अच्छी तरह से लड़ सकते हैं. इट प्रमोट्स ग्रोथ ऑफ न्यूरॉन्स इन द ब्रेन, सो ऑल्सो वो आपकी
मस्तिष्क को मजबूत बनाता है, आपका थिंकिंग, आपका कॉन्सेंट्रेशन, आपकी बुद्धि बढ़ाता है, ब्लड प्रेशर कम रखता है, अच्छी नींद दिलवाता है। सो देखिए इतने सारे फायदे है, इट इंक्रीजेज योर लाइफ स्पैन, आपकी जिंदगी की जो साल है वो डेफिनेटली बढ़ा देता है। मेंटल या साइकोलॉजिकल बेनिफिट्स क्या है, जिस्म को तो वो फायदा करता ही है लेकिन कुछ जहनी फायदे भी इस एक्सरसाइज से होते हैं। यू गेट वेरी पॉजिटिव, यू हैव लॉट ऑफ पॉजिटिव कोपिंग मैकेनिज्म्स विच हेल्प यू डील विद स्ट्रेस। जब आप स्कूल पढ़ते हो आपको बहुत सारी जिम्मेदारियां रहती है, आपको पढ़ना भी है, आपको होमवर्क भी पूरा करना है, अपने माँ बाप के जो सपने हैं उसको साकार करने की इच्छा रहती है, तो ऐसे में कभी कभी मानसिक तनाव बहुत बच्चों में आ जाता है और ये जो प्रॉब्लम है ये मानसिक तनाव को दूर करता है एक्सरसाइज करने से। हैप्पी केमिकल्स बढ़ाता है, आपके बॉडी में एंडोर्फिन्स नाम के हैप्पी केमिकल्स रहते हैं, हैप्पी हार्मोन्स जिसको बोलते हैं, वो बढ़ने से आपको एक अच्छा फीलिंग आता है, दिन आपका बहुत सुखद निकलता है, यू हैव अ वेरी हैप्पी मॉर्निंग, यू हैव अ वेरी हैप्पी डे, इट इम्प्रूव योर कॉन्फिडेंस, इट इम्प्रूव योर सेल्फ इमेज। ओके, तो ये मानसिक तरीके से भी बहुत सारे फायदे एक्सरसाइज करने से आपको मिलते हैं। अब एक्सरसाइज करने वाले इंडिविजुअल्स की खासियत क्या है, रिमेंबर दे बिलोंग टू फैमिलीज विच आर इन्वॉल्व इन एक्सरसाइज। तो ये यहाँ बैठे हुए माँ बाप और टीचर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है कि एक्सरसाइज हमेशा एक ग्रुप एक्टिविटी होना चाहिए जिसमें माँ बाप भी इन्वॉल्व हो, जिसमें टीचर्स इन्वॉल्व हो, जिसमें बच्चे इन्वॉल्व हो, इट शुड बी अ काइंड ऑफ अ ग्रुप एक्टिविटी। ये वो इंसान फिजिकल एक्टिविटीज ज्यादा करते हैं जिनका एटीट्यूड बड़ा पॉजिटिव है लाइफ की तरफ। ओके, दे परसीव देमसेल्फ एज एथलेटिक, दे एंजॉय एक्सरसाइज, व्यायाम करने में उनको आनंद आता है, अपने आप को वो फिट देखना चाहते हैं, उनको अपनी बॉडी शेप का बहुत फिटनेस का बहुत यू नो अवेयरनेस रहता है, दे वॉन्ट टू लुक गुड, दे वॉन्ट टू फील गुड। नाउ वॉट आर द फिजिकल एक्टिविटीज विच कैन यू नो प्रमोट, उसको जाने से पहले मैं ये देखना आपको फिर से बताना चाहूंगी जो संक्षिप्त में मैंने अभी अभी बताया, वॉट आर द एडवांटेजेस, इट प्रमोट्स हेल्थ एंड फिटनेस, इट बिल्ड्स हेल्दी बोन्स एंड मसल्स, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यंग एज ग्रुप, रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ डेवलपिंग ओबेसिटी एंड टाइप 2 डायबिटीज, ऑल्सो हार्ट डिजीज, रिड्यूसेस द सिम्टम्स ऑफ एंग्जाइटी एंड डिप्रेशन एंड पॉजिटिवली अफेक्ट्स कॉन्सेंट्रेशन, मेमोरी एंड क्लासरूम बिहेवियर। अब बच्चों को कितना व्यायाम करना चाहिए, हाउ मच एक्सरसाइज डू यंग चिल्ड्रन नीड, ओवरऑल यंग चिल्ड्रन एंड एडोलेसेंट शुड एटलीस्ट डू 1 आवर ऑफ एक्सरसाइज, कम से कम 1 घंटा एक्सरसाइज आपको करना चाहिए जिसमें एरोबिक एक्टिविटीज इन्वॉल्व होनी चाहिए, जिसमें ऐसी एक्टिविटीज इन्वॉल्व होनी चाहिए जो आपके मसल्स को मतलब आपके स्नायु को स्ट्रांग बनाती है, ऐसी एक्टिविटीज जो आपके बोन्स को स्ट्रांग बनाती है, और आपके उम्र के अनुसार आपके लिए वो एंजॉयबल होना चाहिए। ये नहीं कि भाई पनिशमेंट लगा दिया, पढ़ रहे हैं उसके साथ एक्सरसाइज भी कर रहे हैं पीठ पाठ करके, यूं नहीं, ऐसी एक्सरसाइज आपको इंकल्केट करनी चाहिए जिससे आपको आनंद मिले। तो ये इन शॉर्ट मैंने आपको बताया क्या क्या होना चाहिए, 60 मिनट्स एवरी डे, एरोबिक एक्सरसाइजेस एज फार एज पॉसिबल, और उसमें वैरायटी ऐड होनी चाहिए। अब ये टीचर्स के लिए मैसेज है कि आप उसको वैरायटी रखिए, एक दिन योगा करवाइए, एक दिन जुम्बा करवाइए, किसी दिन प्राणायाम करवाइए, किसी दिन वॉकिंग पे या जॉगिंग पे बच्चे जा सकते हैं, कहीं आउटडोर गार्डन में एक आध दिन जा सकते हैं, ताकि उनको वैरायटी मिलती रहे, उनको उसमें से आनंद मिलता रहे और लंबे अरसे तक वो एक्सरसाइज करते रहे। वॉट आर एरोबिक एक्टिविटीज, दीज आर एक्टिविटीज विच कीप योर बॉडी मूविंग इनफ टू इंक्रीज योर हार्ट रेट एंड मेक यू ब्रीद हार्डर, मतलब ऐसे सारे एक्सरसाइजेस जिसको करते हुए थोड़ा आपको हफा आना लगे, आपकी हार्ट बीट आपको पता चले धड़धड़ सीने में हो रहा है, हार्ट बीट बढ़ रही है, ऐसे एक्सरसाइजेस को हम एरोबिक एक्सरसाइजेस बोलते हैं, जो कि मॉडरेट इंटेंसिटी और विगरस इंटेंसिटी के रहते हैं। ये एक्सरसाइजेस कौन से हैं जो आप एरोबिक तो हम सुन रहे हैं भाई, ऐसी कौन सी एक्सरसाइज है जो एरोबिक है, तो मॉडरेट इंटेंसिटी पे हम ध्यान देंगे। विगरस इंटेंसिटी एक्सरसाइजेस वो बच्चे करते हैं जो एथलीट्स हैं, जो प्रोफेशनली एथलेटिक्स करते हैं या गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं, आउटडोर गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन आम बच्चों के लिए, स्कूल जाने वाले आपके मेरे जैसे एवरेज फैमिली के बच्चों के लिए कौन सी एक्सरसाइज है जो मॉडरेट इंटेंसिटी की एरोबिक एक्सरसाइज उनको दे सकता है, जैसे कि हाइकिंग है, एक्टिव रिक्रिएशन हम उनको बोलते हैं, हाइकिंग, गोइंग फॉर लॉन्ग वॉक्स या गोइंग फॉर ब्रिस्क वॉकिंग, फास्ट वॉकिंग, जॉगिंग, स्केटबोर्डिंग, रोलर ब्लेडिंग, बाइसिकल, सिंपल बाइसिकल राइड करिए आप,
सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है। थोड़े बड़े बच्चों के लिए कैनो हाइकिंग कनोइंग कर सकते हैं, हाइकिंग कर सकते हैं, फिर वही सारे मतलब ब्रिस्क वॉकिंग है, बाइसिकल राइडिंग है। घर में अच्छी तरह से काम करना भी एक तरह का व्यायाम है, तो आप अपनी मम्मी को पापा को घर के काम में मदद कर सकते हैं, जैसे घर की झाड़ू पोछा कर सकते हैं, अगर आपका बाग बगीचा है तो बगीचे में से घास साफ करना या पेड़ों का यू नो पेड़ों की देखभाल करना, ये भी एक तरह का एक्सरसाइज आपके लिए हो सकता है। फिर कुछ एक्सरसाइज ऐसे है जो मसल्स को बिल्ड करते हैं, जो आपके एज ग्रुप में बच्चों के एज ग्रुप में बहुत जरूरी है। दीज आर एक्टिविटीज विच मेक द मसल्स डू मोर वर्क देन दे यूजुअली डू, एंड दे आर यूजुअली आइदर यू हैव अनस्ट्रक्चर्ड एक्टिविटी जो मोस्ट बच्चे करते हैं, यू नो क्लाइंबिंग झाड़ पे पेड़ पे चढ़ना, गार्डन में वो रहता है ऊपर चढ़ने वाला, उसके ऊपर चढ़ते हैं, ओके जंगल ट्रेल पे जाते हैं, तो ये सब जो है अनस्ट्रक्चर्ड एक्टिविटी है। कुछ स्ट्रक्चर्ड एक्टिविटी भी आप कर सकते हैं, जैसे पुशअप एंड पुलअप बहुत ही ईजी है। अगर आपके स्कूल में इस तरह का जेके फोटो में दिख रहा है कि वो बच्चा कैसे लटक रहा है हाँ और ऊपर नीचे कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं पुशअप एंड पुलअप, ये आपके अपर बॉडी के मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है। ओके फिर ये एक्सरसाइज बैंड्स रहते हैं, या वेट लिफ्टिंग आप कर सकते हो, पैर के या एब्डोमेन के मसल्स के लिए आप आसन कर सकते हो, योगासन, ये आपको पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ मसल्स को स्ट्रेंथ देगा। सो दीज आर सम मसल स्ट्रेंथनिंग एक्टिविटीज। गेम लाइक टग ऑफ वॉर हम स्कूल में खेलते हैं, दो तरफ से टीम रस्सी पकड़ के खड़ी हो जाती है, एक तरफ से एक टीम खींचती है, दूसरी तरफ से दूसरी टीम खींचती है, उसमें आपके मसल्स काफी स्ट्रांग हो सकते हैं। आप या तो लटक के पुशअप पुलअप कर सकते हैं, या जमीन पे भी पुशअप कर सकते हैं, जैसे हम सूर्य नमस्कार करते हैं उस तरह के एक्सरसाइजेज, या कुछ फ्लोर एक्सरसाइजेज आप कर सकते हैं, रोप और ट्री क्लाइंबिंग कर सकते हैं, सिटअप्स ले सकते हैं। स्विमिंग एक बहुत अच्छा व्यायाम है, सर्वांगीण व्यायाम जिसको बोलते हैं, सारे बॉडी को व्यायाम मिलता है। फिर कुछ मसल्स है जो आपके बोन्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं, आप यंग हो अभी आपकी एज बढ़ रही है, उसके साथ मैक्सिमम ग्रोथ आपके बोन्स में होती है क्योंकि आपकी हाइट बढ़ रही है, आपके बोन्स की वजन बढ़ रही है, और इसलिए हमको ऐसे एक्सरसाइजेस जरूरी है जो आपके बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग करे। फॉर एग्जाम्पल दीज आर एक्टिविटीज विच आर स्पेशली इंपॉर्टेंट इन यंगर पीपल ड्यूरिंग मतलब प्यूबर्टी, मतलब जैसे अभी आपने सुना कि एडोलेसेंट एज ग्रुप में ये सारे एक्टिविटीज। तो ऐसी कौन सी एक्टिविटीज है जो आप बोन स्ट्रेंथनिंग के लिए कर सकते हैं? रस्सी खेलना कितनी सिंपल एक्टिविटी है, जंपिंग हॉपिंग लंगड़ी हम सब खेलते हैं बचपन में, तो आप जंप रोप कर सकते हैं, आप दौड़ सकते हैं, रनिंग, अगर आपके स्कूल में फैसिलिटी है या तो आप एंथुजियास्टिक हो तो आप जिम्नास्टिक खेल सकते हो। कई आउटडोर गेम्स है जैसे बास्केटबॉल है, वॉलीबॉल है, ये आपके बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है और इसी तरह से फिर आपकी हाइट बढ़ने में भी मदद करता है। साइकिलिंग सिंपल एक्सरसाइज है जो आप कर सकते हैं और आपकी हाइट बढ़ाता है। नाउ व्हाट आर द डिफरेंट गाइडलाइंस दैट आर देयर सो दैट यू नो वी कैन डू दीज पुट दीज एक्सरसाइज रूटीन इन अवर डेली डे टू डे प्रैक्टिस। ओके सो वी हैव टू टेक इनटू कंसिडरेशन द नेचुरल एक्टिविटी ऑफ चिल्ड्रन। चिल्ड्रन लाइक टू play outdoors, they are outdoor people and they have a lot of energy, so we need to channelize this energy. Remember daily physical activities required, roz koi na koi vyayam hona chahiye, aur khas karke chote bachchon mein bone strengthening aur muscle strengthening activities at least ek se do bar hafte mein unhone zarur karni chahiye. What are the problems in meeting guidelines? Okay, why we have these issues, or what are the barriers in meeting these guidelines that are being laid अबाउट एक्सरसाइज? ऐसी क्या आपत्तियां हैं जो आती है या स्टम्बलिंग ब्लॉक्स है जिसके चलते बच्चे एक्सरसाइज नहीं करना चाहते? पहली बात एटीट्यूड, एटीट्यूड बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हमको परिवार में और अपने स्कूल में बिल्डअप करना है। अगर पेरेंट्स लेजी है, पेरेंट्स अगर एक्सरसाइज नहीं करते, बच्चे रोज उठ के देखते हैं कि घर में कोई व्यायाम नहीं करता, तो वो कभी व्यायाम करना नहीं चाहेंगे। तो पहले पेरेंट्स ने व्यायाम शुरू करना चाहिए। आप अपने एज के अनुसार वॉकिंग या ब्रिस्क वॉकिंग या जॉगिंग रनिंग कर सकते हैं और बच्चे को साथ में लेके जाइए कि चलो भाई हम आज साथ में जॉगिंग करेंगे, आज साथ में वॉकिंग करेंगे, कुछ अंतर तक उसका हाथ पकड़ के आप ले जाइए या आप एक साथ साइकिलिंग के लिए निकले। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज एटीट्यूड एंड अ बिलीफ दैट यस यू कैन बी फिजिकली एक्टिव। सोशल इन्फ्लुएंस ऑफ पीयर्स, बच्चे अपने दोस्तों का यारों का बहुत ज्यादा सुनते हैं, तो अगर सारे बच्चे एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखे एक्सरसाइज की तरफ, जो जिनको एक्सरसाइज बोर लगता है या नहीं करने को मन करता है वो भी आके आके बाकी बच्चों के साथ एक्सरसाइज करने लगेंगे। एनवायरमेंटल फैक्टर्स,
आप बोल तो रहे हैं बच्चों खेलो खेलो, लेकिन जहां रोड पे जोरदार ट्रैफिक चल रहा है वहां तो बच्चा जाके साइकिलिंग नहीं कर सकता। तो उनको हमको सेफ लोकेलिटीज या सेफ लोकेशन देने पड़ेंगे जहां वो अपनी एक्सरसाइज कर सके, ऐसी इक्विपमेंट उनको एक्सेस मिलना चाहिए जिससे वो एक्सरसाइज कर सकते हैं, और जो फाइनेंशियल कॉस्ट उसमें इन्वॉल्व है उसका हमको समय देना है, उनको वक्त निकालना चाहिए एक्सरसाइज करने के लिए। और अब सबसे बड़ा लॉकडाउन का जो और महामारी का जो हमने प्रॉब्लम फेस किया लास्ट वन एंड हाफ ईयर, टोटली बच्चे घर में बैठे थे, बेचारे करे तो क्या करे, कहाँ जाके एक्सरसाइज करे। तो ये सारे पार्टनर्स है जिन्होंने एक्सरसाइज को इम्पोर्टेंस देने में हाथ मिलाने चाहिए, पहले तो सारे बच्चे, फिर उनके पेरेंट्स, टीचर्स, मीडिया, मीडिया में इस बात का इम्पोर्टेंस स्प्रेड होना चाहिए, गवर्नमेंट एजेंसीज, हमारे जैसे एनजीओज, हमको ये काम एक साथ हाथ जुटा के करना चाहिए। व्हाट कैन वी डू टू इंक्रीज द एक्सरसाइज एटीट्यूड अमंग चिल्ड्रन, सपोर्ट स्कूल बेस्ड फिजिकल एक्टिविटीज, यू नो वी कैन as parents we can join the advisory, or as doctors we can join their advisories, we can donate equipment, we can create safe routes, hum political will taiyar karke safe route bana sakte cycling ke liye ya walking ke liye bachcho ke liye, encourage children, last point most important, encourage children to walk or bicycle to school। aksar bacche bolte bhai hamare paas waqt nahi hai, हम स्कूल जाते हैं, फिर हम क्लासेस जाते हैं, फिर घर पे होमवर्क करना रहता है, कैसे हम एक्सरसाइज करें। उनके लिए सिंपल सा मैं नुस्खा बताती हूँ, अगर आपका घर 20 या 25 मिनट दूरी पे है स्कूल से तो आप वॉकिंग चले जाइए, अगर थोड़ा और दूर है आप साइकिलिंग करिए मिनिमम आधा से पौना घंटा, अगर दूर है घर आपको ट्रेन से या बस से जाना पड़ता है तो एक स्टॉप पहले उतर जाइए स्कूल से और स्कूल तक वॉकिंग जाइए। स्कूल में जितने स्टेयरकेस है जहां तक हो सके स्टेयरकेस ऊपर नीचे करिए, तो आपके डेली रूटीन में आप ये सारे एक्सरसाइज के फंडा ला सकते हैं जिसके जरिए आपको अलग से टाइम निकालना नहीं पड़ेगा। और प्लीज एक्सरसाइज करिए सो दैट इफ यू वांट टू सेव योरसेल्फ फ्रॉम डिसीजेस लाइक डायबिटीज, लाइक ओबेसिटी, यू नो दिस वेरी फेवरेट एडेज दैट आई ऑलवेज कम अप विद, दैट डिसीजेस एंड ओबेसिटीज डोंट रन इन द फैमिली, इट इज बिकॉज Nobody runs in the family। तो मेरा ये सबसे बड़ा एक होम मैसेज सारे बच्चों के लिए है कि आपने सुना भी होगा eat well, उसके बारे में अभी next talk होने जा रहा है, eat nutritious food, sleep well, अभी you know media आपके हाथ में है mobile and children just don't want to sleep, दो दो तीन तीन बजे तक जागते रहते हैं, chatting करते रहते हैं, फेसबुक ट्विटर पे रहते हैं और बोलते पेरेंट्स को बोलते हम स्कूल का होमवर्क कर रहे हैं क्योंकि एवरीथिंग नाउ इज ऑन ऑनलाइन, सो बट यू शुड स्लीप एटलीस्ट 8 hours अ डे बिकॉज द मैक्सिमम ग्रोथ ड्यूरिंग इट हैपेंस ड्यूरिंग स्लीप। प्रे, भगवान खुदा अल्लाह जिसको मानते हैं प्लीज प्रे करिए, मेडिटेट करिए सो यू कैन इम्प्रूव योर कॉन्सेंट्रेशन एंड प्लीज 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 एक्सरसाइज। सो दिस इज बेसिकली माई टेक होम मैसेज, थैंक यू वेरी मच आप सबने मेरा टॉक सुना, so thanks for a patient hearing, I would like to thank again the organizers for giving me this opportunity and everybody here have a blessed life, apne mehdood khayalon ki hade paar karo, roshni ban ke andheron ki hade paar karo, simte simte se khayalon ki hade paar karo, aasma chu lo sitaron ki hade paar karo, thank you so much, yeah bye, thank you so much ma'am, it was a wonderful talk full of energy, I'm sure it has encouraged everyone for exercising, thank you madam, if you don't mind, if yes. you don't mind can I add one thing are most welcome yeah. sir Nikki or pooch dosto madam ne itni achi tarah se aapko bataya ki exercise should be a part of life correct, abhi bahut bar hum ye sunte ki mujhe time nahi hai, dekho हर जिंदगी में हर चीज के लिए आपके पास टाइम हो सकता है, कुछ भी हो जाए आपकी लाइफ में, कभी आप सुबह का नहाना नहीं छोड़ते, कभी ब्रेकफास्ट नहीं छोड़ते, या आपकी मम्मी जो है वो घर में पूजा करना या जो भी है वो नहीं छोड़ते, क्यों, क्योंकि उसके दिमाग में लिखा हुआ है कि दिस इज माय प्रायोरिटी, ये तो मुझे करना ही पड़ता। तो सेम वे इफ यू पुट योर एक्सरसाइज एज अ प्रायोरिटी इन योर माइंड तो शायद आप कोई और चीज स्किप करोगे लेकिन एक्सरसाइज करोगे, एंड आई वुड रिकमेंड कि इंस्टेड ऑफ गोइंग टू जिम और डूइंग एनी पर्टिकुलर एक्सरसाइज, स्पोर्ट इज द बेस्ट एक्सरसाइज, बिकॉज स्पोर्ट आपकी सेहत अच्छे रखता है,
सबसे बड़ी बात, स्पोर्ट आपको हार डाइजेस्ट करना सिखाता है, क्योंकि द स्पोर्ट पर्सन कैन डाइजेस्ट द डिफीट बिकॉज उनको ये पता है कि मैं आज हार भी गया तो कोई बात नहीं है, मैं कल वापस से जीतूंगा। और तीसरी चीज, सब लोगों के साथ में कोऑर्डिनेशन करना भी स्पोर्ट ही सिखाता है। तो आई वुड रिकमेंड स्पोर्ट एज ए एक्सरसाइज फॉर यू एंड इट शुड बी ऑलवेज अ ग्राउंड स्पोर्ट रादर देन इंडोर स्पोर्ट्स। थैंक यू। वेरी वेल सेड गिरीश, थैंक यू सो मच। जिग्नेश सर, मेयर साहब आए क्या? नहीं मैम, अभी तक तो नहीं आए। लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट सेशन देन। फॉर द नेक्स्ट सेशन आई वुड लाइक टू इनवाइट डॉक्टर अदिति गुल्हाने मैम। शी विल बी गिविंग अ टॉक ऑन न्यूट्रिशन इन एडोलेसेंस। शी इज कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट एट गुल्हाने क्लिनिक नागपुर and also attached to Nelson Hospital Dhantoli, Vignaharta Hospital Manewada and Suhasini Nursing Home Hanuman Nagar Nagpur and Matoshri Nursing Home Sakkardara Nagpur. I welcome you ma'am for your talk. Good morning everyone. Good morning everyone. Am I audible? Yes, Aditi. And my screen? Yes. Visible now. Fine. Good morning friends. Today we are here to discuss about nutrition in adolescence. Madam nicely talked about the definition of adolescence. Hum 10 saal se 21 saal ke bachcho tak adolescent age group mante hai, lekin isko divide kiya jata hai early, mid aur late adolescence mein. Inme changes kya hote hai? इनमें चेंजेस फीमेल्स में ये होते हैं कि हायर फैट डिपोजिशन होता है और मेल्स में होता है कि उनका लीन बॉडी मास बढ़ता है। बहुत सारे एलिमेंट्स है जो जरूरी है। द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज कैल्शियम। हाफ ऑफ द पीक बोन मास एक्यूमुलेट्स इन एडोलेसेंस। द रिक्वायरमेंट ऑफ कैल्शियम इन एज ऑफ 9 to 18 years इज 1,300 milligrams, विच इज वेरी हाई। कैल्शियम डिपोजिशन हमारे बोन्स को मजबूत बनाने के काम आता है और इससे हमारी हाइट डिफाइन होती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। इनएडिक्वेट कैल्शियम इनटेक कैन लीड टू लो पीक बोन मास एंड इट गिव्स रिस्क फैक्टर फॉर ऑस्टियोपोरोसिस। अगर बोन्स कमजोर होंगे तो जल्दी फ्रैक्चर्स होने के चांसेस होते हैं। टीनेजर्स हैव हाई कैल्शियम रिक्वायरमेंट्स। हमारी लाइफ की सबसे ज्यादा कैल्शियम रिक्वायरमेंट यहाँ होती है एडोलेसेंसी में, और अगर हम यहाँ इसे कंट्रोल करते हैं तो आगे चलकर हमें उसका हमेशा ही फायदा होता है। आयरन इज द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट विच इज इंपॉर्टेंट। एडिशनल आयरन सपोर्ट मसल ग्रोथ एंड इंक्रीज ब्लड वॉल्यूम। आयरन जो है ये हमारे ब्लड बढ़ाने के काम आता है और मसल बढ़ाने के काम आता है। ये दोनों ही चीजें एडोलेसेंसी में बहुत इंपॉर्टेंट है। एडोलेसेंट फीमेल नीड्स मोर आयरन टू सपोर्ट मेंस्ट्रुएशन। जो महावारी स्टार्ट होती है इन दिनों में, उसके लिए ज्यादा आयरन बॉडी में होना बहुत जरूरी है। फीमेल्स के लिए जो 14 टू 18 ईयर्स की होती है उनमें 15 मिलीग्राम्स पर डे आयरन जाना चाहिए और मेल्स में 11 milligrams per day iron jana chahiye. The rich source of iron are grains, leans, meat and legumes. The more essential thing is about iron absorption. Iron is absorbed in acidic medium. The good sources of iron are meat, liver, green leafy vegetable, pulses, dry beans, breads and fortified breakfast cereals. Iron from meat sources, that is
जो मास में आयरन होता है इट इज रेडिली एब्सॉर्ब्ड इन द बॉडी, वो जल्दी एब्सॉर्ब हो जाता है. बट वी नीड विटामिन सी टू एब्सॉर्ब वेजिटेबल बेस्ड आयरन. जो आयरन वेजिटेबल्स में होता है जैसे पालक में होगा, उसके साथ हमें विटामिन सी इंपॉर्टेंट है जो हमें लेमन से मिल जाएगा. द थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट इज आयोडीन. Iodine deficiency disorder is widely prevalent in our population. Neuromotor and cognitive impairments of variable degrees are seen in iodine deficiency. आजकल thyroid में problem होना ये adolescence में भी देखा जाता है. ये iodine deficiency से होता है. बिल्कुल simple element है जो हमें नमक के साथ मिलेगा, लेकिन इसे सही मात्रा में लेने से iodine deficiency नहीं होगी, थायराइड में प्रॉब्लम नहीं होगी जो आगे जाके प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम कर सकती है. जिंक इज इंपॉर्टेंट. इफ जिंक इज लेस इन द न्यूट्रिशन इट मे लिमिट द स्केलेटल ग्रोथ. जो स्केलेटल मसल की ग्रोथ होती है, मतलब जैसे एडोलेसेंट मेल्स है, जो लड़के हैं जिनको मसल ग्रोथ बढ़ानी है, उनके लिए जिंक एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है. इट इंक्रीजेस एक्सेलरेशन ऑफ फैट फ्री मास and enhances linear growth in those that were stunted in baseline. मतलब जो लोग पहले भी थोड़े छोटे होते हैं, इन सबके लिए भी जिंक एक अच्छा प्रमोशन है हाइट बढ़ने के लिए, मसल मास बढ़ने के लिए. नाउ बारी विटामिन की है. विटामिन ए इज इसेंशियल फॉर गुड डेवलपमेंट ऑफ आईज एंड फॉर इम्यून सिस्टम. फूड विच कंटेन्स विटामिन ए are dairy foods, dark green vegetables, orange and red fruits. And the other vitamin which is necessary is vitamin B, which helps in breakdown of carbohydrates and it helps in making new cells, especially central nervous system cells. The food which contains vitamin B are meat, vegetable and cereals. Now we are moving towards the nutritional need of adolescents. मतलब हम ये जो stress elements के बात कर रहे हैं, इसके साथ the energy giving foods are needed like proteins, fibers, fats and minerals. Adolescents age group में सबसे ज्यादा energy की जरूरत होती है. Like in males 11 to 14 years 55 kilocalories per kg is needed. And in females, around 11 to 14 years, 47 kilocalories per kg is needed. इतनी energy इनको बढ़ने के लिए लगती है क्योंकि cell fast grow हो रहे हैं, body fast grow हो रही है, CNS fast grow हो रहा है और mental state भी उतनी ही fast grow कर रही है. This is our daily diet. Teenagers should consume a variety of food from each of the following. The balanced diet. एक balanced diet होना चाहिए, उसमें fruit and vegetable का 33% share होना चाहिए. Bread, rice, जैसे हम रोटी खाते हैं, राइस खाते हैं, potatoes खाते हैं, इसका 33% share होना चाहिए. जो non-veg खा सकते हैं उनके इसमें meat, fish, eggs, beans, इनका 12% share होना चाहिए. और milk और dairy foods 15% एक दिन एक वक्त के meal में होना चाहिए. ये हमारे balanced diet की plate है. हम सारे लोग प्रोटीन्स के बारे में बात करते हैं, लेकिन फाइबर्स बहुत जरूरी होते हैं प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करने के लिए. इन एन एवरेज 15 ग्राम्स पर डे हमने फाइबर खानी चाहिए, जो कि हमें ग्रीन लीफी वेजिटेबल से मिलेंगे, फ्रूट से मिलेंगे. आप फ्रूट जूसेस से बेहतर आप फ्रूट्स प्रेफर कीजिए सो दैट कि फाइबर्स आपके बॉडी में जाए, क्योंकि 15 ग्राम पर डे रिक्वायरमेंट है 11 टू 14 इयर्स के बच्चों में और 18 ग्राम पर डे की रिक्वायरमेंट है 15 इयर्स एंड अबव एज ग्रुप के बच्चों में. व्हाट अबाउट सॉल्ट? नाउअडेज विथ जंक फूड हैबिट्स, जो लोग पैक्ड फूड खाते हैं, बच्चे चिप्स बहुत प्रेफर करते हैं, नाचोस बहुत प्रेफर करते हैं, एक्सेसिव सॉल्ट इज एक्यूमुलेटेड इन द बॉडी और ये हमें हार्ट अटैक के लिए हाई रिस्क में लाते हैं. फॉर बॉयज मैक्सिमम डेली सॉल्ट इनटेक इज अप टू जस्ट 6 ग्राम्स पर डे और हम इतना तो शायद एक ही बार के पैकेट में खा लेते हैं. सो एडोलेसेंट बॉयज एंड टीचर्स प्लीज सी टू इट कि बच्चे सॉल्ट कम खाए, ऊपर से सॉल्ट ना ले और पैक 3
मील्स ना खाए. फिजिकल एक्टिविटी के बारे में मैडम ने इतने अच्छे से बताया है, उसके बाद मेरा कुछ बोलना थोड़ा सा ऐप नहीं लगेगा, फिर भी एक लाइन में समअप करूंगी कि एटलीस्ट 60 मिनट्स ऑफ मॉडरेट इंटेंसिटी फिजिकल एक्टिविटी इज रिकमेंडेड फॉर एडोलेसेंट एज ग्रुप. नाउ डाइट एंड कॉग्निटिव एबिलिटी. हम इंडिया में बच्चों को स्कूल और पढ़ाई इसके लिए बहुत इंसिस्ट करते हैं. इसके लिए अच्छा न्यूट्रिशन बहुत जरूरी है. फूड ईटन इन द फूड कैन मेक अप अ सब्सटेंशियल प्रपोर्शन इन द डाइट एंड हैव अ सिग्निफिकेंट इफेक्ट ऑन द फंक्शन सच एज लर्निंग, मेमोरी, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग एंड मूड. अच्छा जो खाना खाते हैं वो अच्छा सोच पाते हैं. अदिति, अदिति जस्ट अ मिनट, अदिति जस्ट अ मिनट. मेयर सर आले, वेलकम सर. विद इन फ्यू मिनट्स वी विल स्टार्ट द इनॉग्रेशन प्रोसीजर. Yeah, Aditi, you continue. Yes, ma'am. Cognition represents a complex, multidimensional set of cognitive performance, which is affected by many abilities and influencing factors. Nutrition effects are difficult to measure. अगर हम mental state की बात करते हैं तो उसमें nutrition कितना effect करते हैं ये measure नहीं कर पाते हैं, लेकिन इसका effect हमें दिखता है जब बच्चे बात करते हैं. Now being mother, I'm leading toward a basic thing, that is eating breakfast. What is breakfast? Breakfast is breaking a fast. 12 ghante ki neend ke baad agar kuch khana hai, kuch pet mein dalna hai, to kuch acha dalna chahiye. Starting each day with breakfast will supply energy to the brain and body. Eating breakfast lead to improved energy and increase level of minerals throughout the morning. Breakfast consumption may improve cognitive functions related to performance in school. It improves memory, and the other benefits of breakfast include better nutrition intake and weight control also. Breakfast करना बहुत जरूरी है. जब ये breakfast हम करते हैं तब हमारी life morning full of energy हो जाती है. Fluids and hydration. हम जितना खाना खाते हैं उतना ही पानी पीना जरूरी है. इवन माइल्ड डिहाइड्रेशन कैन लीड टू हेडेक, इरिटेबिलिटी एंड लॉस ऑफ कॉन्सेंट्रेशन एंड दिस लेवल इज नॉट इनफ टू कॉज फीलिंग ऑफ थर्स्ट. हमें प्यास लगने से पहले हमने पानी पीना चाहिए क्योंकि डिहाइड्रेशन उसके पहले ही शुरू हो जाता है. द रिकमेंडेशन इज टू ईट टू ड्रिंक 6 to 8 ग्लासेस पर डे टू प्रिवेंट डिहाइड्रेशन, बट द पीपल need to drink more when the weather is hot or when they have been active. अगर बच्चे बहुत ज्यादा active है या बाहर बहुत धूप है जैसे नागपुर में होती है तो हमें इससे ज्यादा पानी पीना चाहिए. All drinks count in the term of fluid intake, but those without sugar are best between meals. सारे ही drinks जैसे दाल का पानी हो, सोया मिल्क भी हो, कोई juice भी हो, ये भी